और यहाँ पे देखें, ट्रक देखें, 20 को देखें ये कितना फिट है। पावर वैगन, आई थिंक ये वैगन वाला, मुझे डॉज, डॉज है ये देखें भाई कितनी प्यारी डॉज खड़ी है, और ये आई है सऊदीया से। ओ भाई, और ये देखें यहाँ पे, ये कौन सी कार है, मस्टैंग, काफी खूबसूरत कार है। सेवन सीटर है इसको, 7 सीटर, 7 सीटर है। तो गियर इसका हैंडल के साथ है। टायर फ्रंट साइड में है। फ्रंट दिखाइए मैंने, वो सारी पीछे एक मस्टैंग खड़ी है। और वैसे ना, ये पुरानी है मस्टैंग। हाँ जी, इसका दिखाते हैं आगे। स्टीयरिंग व्हील देखें, मीटर चेक करें, स्टीयरिंग व्हील, तो गियर भी चेक करें। गियर चेक करें, ठीक है। वाह, अभी इस साइड पे आ जाते हैं। ये कौन सी कार है, फोर्ड टैंक। यहाँ भी इसने इसका वो भी खोला हुआ है बोनेट, आपको मैं दिखाता हूँ दूसरे इंजन का। ये देखो, ओ ये देखा मैं, कितनी प्यारी है, देख क्लासिक कार ना, मतलब कैडलैक। हाँ, मुझे यहाँ पे कौन सी अच्छी लगी है अभी तक देखी है जो, ये तो मैंने दिखा दिया आपको। हाँ, ये चेक करो, मस्टर्डी, सऊदीया से आए हैं ये भी, आगे भी। और चलो जो खुला हुआ है आपको फ्रंट इंटीरियर भी दिखा देते हैं, यहाँ पे भी दिखा सकता हूँ आपको। ये देखो, और ये देखो, वो बैक से थोड़ा आपको, ये, वाह। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है वीआरबी में, मुझे समझ नहीं, पेड़ा ऐसा नेम लिखा हुआ है। ये देखें, आज आपका भाई आपको दिखाएगा आपकी कार, फेवरेट कार, पुरानी पुरानी। ये देखें, इनके नाम ही लिखे हैं, ये बनी है जैसे जापान में जी। क्या, और ये देखें, डिजिटल कन्वर्टेबल है। जर्मनी की, ओ भाई 1974 की, चेक है, अभी तक ये मॉडल चल रहा है। 1956 की, इंग्लैंड की। वाह, वॉक्स वैगन है, हाँ। और ये कौन सी है, अच्छा ये इसका है? अच्छा अच्छा, ये इसकी है भाई, 1961 की है, जर्मनी की है ये। ओके ओके, हाँ। और ये कौन सी है, टोयोटा, हाँ ये, आज बैक से दिखाते हैं। क्या, हाँ भाई, टोयोटा कोरोना, आज है जी। ये देखें, एक और भी साइड पे हमारे खड़ी कार, इसका इंटीरियर। और एक अब की एक दफा देख लेते हैं।
1968 की। ओ जैगवार खड़ी है। ये, और साथ ही इसके कौन सी खड़ी है? कोबरा। इंटीरियर देखते हैं आज। स्टीयरिंग व्हील चेक करें। मीटर्स कितने प्यारे हैं देख के। और ये कौन सी है? और देखें, उसने फ्लैग किसका लगाया? यूएई का ना। ये इसमें है। हाँ ये म्यूजिक सिस्टम है, मुझे लगता है अभी रात को माहौल बनेगा यहाँ पे और फिट किस्म का। ओ ये खड़ी है ना, डॉल जो भी कौन सी यार। हाँ ये फील आ रही है कुछ असल कार है रेसिंग। ये बहरेनी है, बहरेनी कार। और ये साइड पे कौन सी है बता? ये देखो। कमेंट में मुझे आप बताएं कि आपको क्लासिक कार पसंद है या स्पोर्ट, या आपको पिकअप पसंद है ये वाले क्लासिक। ये देखें, अंदर से ना कैसे लग्जरी फील आ रही। हाँ ये सही बोला है। कार लवर को तो ये चाहिए होती है। तो आते हैं लोग देखने बच्चों हाँ गाड़ियाँ चाहिए, बच्चों को भी लेते हैं। वही बड़े भी लेते हैं, तुझे नहीं पता? बड़े भी लेते हैं हाँ सच में। ये देख, वही सच में। आगे कौन सी है? हमर। वाह यार क्या इस बंदे ने बनाया है, तो मॉडिफाई किया है। और भाई यहाँ पे चेक करें कि आपके भाई को कौन सी कार मिली है। हाँ तो ये जितनी भी गाड़ी खड़ी है ना, मेरी फेवरेट यही है यार। नहीं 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 भाई, ये इसको भी कोई पता नहीं है जिसकी वैल्यू क्या है, अगर ये मॉडिफाई हो जाए साथ, और वैसे भी इसकी वैल्यू होता है। आगे कुछ खड़ी है मिनी मिनी कार। अच्छा हाँ, अब तो मुझे लगता है अब तो जगह खत्म हो जाएगी अगर मिडिल में ही है, अगर आएगी तो यहाँ पे। क्या है अब ये इनको बेचारों को भूल ही गए यार। एमजी की कार है ये। और ये चेक करें, हमें खड़ा हो उसके साथ, इसका साइज देखने दे। वाह भाई क्यूट किस्म की कार है। हाँ, और इस बंदे से देखें, यहाँ पे अंदर भी कार रहेगी इसी तरह। ये सारे एक जितना साइज है अंदर। ये चाहिए। ओ भाई ये कौन सी कार है? ओ, अब ये लाइन रह गई है बस खत्म। यो मैं, हाँ ये खत्म हो गई, ये हो गया। तो यही कार्स थी हमारे पास। तो आज के व्लॉग में मैं तो सामने नहीं आया, अहमद ही आया है। तो अहमद, तो क्या पूछना चाहते हैं, आपको क्या कार अच्छी लगी है, कुछ आप सवाल करना चाहते हैं, या आए आप उनको एड्रेस बता सकते हैं कहाँ पर है। एक दिन के लिए है लेकिन ना, अभी पूछते हैं इससे। दो तीन दिन के लिए तो होगा, 2 दिन के लिए होगा। एड्रेस बताते हैं आपको, बता के कमेंट्स में हो जाएंगे और आपको कौन सी कार चाहिए। ये इसकी आवाज़ अगर आपको नहीं आ रही होगी, पता नहीं हैंड भी लगी है शायद। तो ये कह रहा है कि आप मुझे हमें बताएं आपको कौन सी कार अच्छी लगी है, और कमेंट में बताएं। और एड्रेस यहाँ पे आपको बता देते हैं, ये
रामिस के साथ ही है, ओसिस मॉल के अंदर है, ये जुफेर में। तो बस हो गया, आज का व्लॉग एंड करते हैं यहाँ पे ही।